हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। यहाँ पर बस अभी मैं यहाँ पे कैरेट सूप बनाने लगी हूँ क्योंकि बुखार वगैरह और नज़ला खांसी हम लोगों को तो हुआ हुआ था, जैसे कि आप 2-3 ब्लॉग्स में आप सुन चुके हैं। तो बस उसके बाद थोड़ा सा रिकवर करने के लिए, थोड़ा हेल्दीनेस के लिए जो है, मैंने यहाँ पे अपने लिए कैरेट सूप बनाया था। कैरेट सूप खावर और मैंने दोनों ने पिया था। यहाँ पे अदरक और लहसुन तकरीबन 1 टेबल स्पून से थोड़ा कम, यानी कि हाफ टेबल स्पून कर लें आप। हाफ टेबल स्पून अदरक और लहसुन दोनों चॉप करके रखा है। आधी मैंने प्याज ली है और एक इसके अंदर ऐसे क्यूब करके हम गाजर डाल देंगे। और गाजर को तब तक हम थोड़ी सी खुशबू आने लगेगी ना कैरेट्स की, तब तक हम इसको हल्का सा भूनेंगे। और हमने कैरेट तब डाले हैं जब प्याज जो है ट्रांसलूसेंट हो गई। अच्छा, ये जो है ये आपका मुंह का टेस्ट चेंज करने के लिए है कि आपको अगर बुखार वगैरह हो रहा है, उसके फ़ौरन बाद आप डायरेक्ट कोई चीज़ स्पाइसी नहीं खा सकते। तो उसके बाद आप ये कर सकते हैं कि ये कैरेट सूप जो है या कोई भी वेजिटेबल सूप जो भी आपको पसंद हो तो आप बनाओ, वो खाओ ताकि आपकी बॉडी में एनर्जी आए। और जी यहाँ पर अब मैंने यहाँ पे सॉल्ट ऐड किया था। सॉल्ट ऐड करने के बाद अब मैं पे किसी भी आप स्टिक से चेक कर लो, लेकिन हम तो देसी हैं, हम तो छुरी से चेक करेंगे। तो जी हम छुरी से चेक कर रहे हैं कि इसकी हार्डनेस ख़त्म हुई। तो यहाँ पे हाँ जी, इसकी हार्डनेस ख़त्म हो चुकी है। और अब इसको हम क्या करेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। अब इसको ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के बाद इसके अंदर ब्लैक पेपर और ऑरिगेनो डालेंगे। ब्लैक पेपर और ऑरिगेनो डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जब इसके अंदर बबल्स आने लगेंगे तो हम इसको डिश आउट कर लेंगे। सिंपल सा कैरेट सूप रेडी है, जो कि आपकी बॉडी के लिए मतलब ये ताकतवर भी है और आपको हेल्दी भी रखेगा। और यहाँ पे कुछ डबल रोटी के पीसेस थे, मैंने उसको हल्का सा गोल्डन फ्राई करा। गोल्डन फ्राई करने के बाद मज़े का कैरेट सूप तैयार है। अब नेक्स्ट डे जो है खावर ने निहारी बनाई थी, तो यहाँ पे खावर जो है गोश्त जो है वो कटिंग करके रख रहे हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं माशाल्लाह से आज इन्होंने बोला कि मैं निहारी बनाऊंगा डिफरेंट स्टाइल से, तो मैंने बोला देख। वेलकम आर के ब्लॉग गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे है? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और अच्छे होंगे और हमको भी दुआओं में याद रखे होंगे लाजमी। आज मैं आपको स्पेशल मटन निहारी बनाना सिखाऊंगा अपने स्टाइल में। हमने ऑयल लिया हुआ है, इसके अंदर तकरीबन हाफ कप हमने ऑयल लिया हुआ है। उसको अच्छी तरह हमने गर्म करके और इसके अंदर हम लोग डाल रहे हैं ये गोश्त। अभी नहीं खोलना है इसको क्योंकि आपको जलने का खदशा है, इस वजह से इसको नहीं खोलेंगे। अभी इसको हम थोड़ा सा अंदर क्या होने देंगे। अभी थोड़ा सा इसको पानी के छींटे हैं वो थोड़ा सा गायब हो जाए। पूरे। अब यहाँ पे निहारी खावर जो है वो चूल्हे पे चढ़ा चुके थे। उन्होंने बोला चलो अब मैं बर्तन वगैरह सब सेट करके रख देता हूँ। तो बस अब मैं इनको देख ही रही थी, ये बर्तन कहाँ रख रहे हैं, इनको पता नहीं है, बस इनको रखना है अपनी मर्जी से। इनको पता ही नहीं चल रहा था मैं कौन सा बर्तन कहाँ रख रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ। और जाहिर सी बात है हर औरत अपने हिसाब से रख रही होती है। अब ये बस मैनेज कर रहे हैं कहीं ना कहीं बर्तनों को घुसाना है, तो बस वही चल रहा है। मैं बता रही हूँ इधर नहीं इधर रखना, इधर नहीं इधर रखना, इधर नहीं। अब वो बस आज कभी कभार होता है कि किचन की तरफ रुख हो जाता है, कभी कुछ खाना बना लेते हैं, कभी कुछ खाना बना लेते हैं जब दिल होता है अपना। मैं कभी भी फोर्स नहीं करती मुझे खाना है। अल्हम्दुलिल्लाह खाना बनाने के और खाने के हम दोनों ही शौकीन हैं। तो कभी इनका दिल करा तो ये बना लेते हैं, मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बनाती ही रहती हूँ। तो बस अच्छा है, थोड़ा सा इंसान को अपनी लाइफ में चेंज करना चाहिए। एक ही जैसे लाइफ तो जाहिर सी बात है हर कोई तंग हो जाता है कि जैसे लाइफ में कभी आदमी खाना बनाए कभी औरत खाना बनाए, दोनों एक ही गाड़ी के पहिए हैं, दोनों चलाते हैं तो अच्छी गाड़ी चलती है। तो बस वही वाली बात है। तो कभी ये बनाते हैं, कभी मैं खाना बनाती हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ में बहुत अच्छी चीज़ है कि खाना बहुत अच्छा बनाते हैं। और आज इन्होंने जैसे कि मुझे बोला कि मैं बहुत डिफरेंट स्टाइल की निहारी बनाऊंगा, तुम्हें तो बिल्कुल ही नहीं आती। तो मैंने बोला चलो ठीक है, देखते हैं हम डिफरेंट स्टाइल से बनाते हैं। इनको मुझे बोलने लगे तुम्हें तो बिल्कुल ही नहीं पता है इस स्टाइल से बनाने वाला, चलो ट्राई करते हैं तुम्हारे स्टाइल से भी बना के। तो बस अब यहाँ पे ये जो आपने देखा था कि इन्होंने ऑयल के अंदर गोश्त डाला है। अब ये गोश्त ऐसा करना चाह रहे हैं कि थोड़ा सा रेडनेस होती है ना, अभी इसके अंदर कुछ नहीं डाला है इन्होंने, अदरक लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं है। अभी इसको देखिए मिक्स करेंगे और देखिएगा ऊपर हल्का सा जो गोश्त के अंदर ना हल्का से रेडनेस आनी शुरू हो गई है बोटियों पे। तो बस ये चाह रहे हैं कि थोड़ी रेड बोटियाँ हो जाएँ। उसके बाद इसके अंदर अदरक लहसुन वगैरह ऐड करेंगे। ये देखें आप, ये दिखा भी रहे हैं कि हल्की सी ये रेड होनी शुरू हो गई है। उसके बाद फिर इसके अंदर अदरक लहसुन ऐड करेंगे। अदरक लहसुन ऐड करने के बाद मसाला ऐड करेंगे, वो भी मैं आपको बता दूंगी कि कौन सा मसाला ऐड करना है इसके अंदर। और साथ ही साथ इन्होंने भी जितनी बोटियाँ जो आधी इसमें से क्या करेंगे, ये आधी बोटियाँ जो है ये साबित रखेंगे और आधी की जो है ये बिल्कुल इसको
मैश कर लेंगे। अब यहाँ पे ये हरी मिर्चियाँ धो के रख रहे हैं, बस अब हरी मिर्चियाँ हम कटिंग करेंगे। अभी ये जितनी हरी मिर्चियाँ हैं ना, ये तो मैंने डिफरेंट तरीके से देखा है, ये ऐसी हरी मिर्ची है ना, जब मसाला ऐड करेंगे और अदरक लहसुन और इसके साथ गोश्त के साथ ना, ये इसको गलने के लिए गोश्त को चढ़ा देंगे ये हरी मिर्चियों के साथ। बोल रहे हैं बहुत स्पाइसी बनेगी इससे, तो हम भी देखते हैं कितनी स्पाइसी बनेगी। ऑलरेडी पैकेट में मसाला रहता है। अगर आप लोगों को मिर्ची जैसे आप लोग कम खाते हैं तो ये हरी मिर्चियाँ नहीं ऐड कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 ऐड कर लें। अब यहाँ पे देखें जो गोश्त की नौइयत है, गोश्त जो जैसा मैंने आपको बताया था कि ये रेड होना शुरू हो जाएगा, तो देखिए हम यहाँ पे रेड होना शुरू हो गया है, हल्का हल्का सा देख रहे हैं आप, साइडों में से लग भी रहा है। तो बस अब इसके अंदर अदरक लहसुन ऐड करेंगे और मसाले ऐड करेंगे और फिर पानी डाल के इसको हम तकरीबन जब तक इसको इतना पकाना है कि गोश्त गल नहीं जाता उतना इसको पकाना है। बस इसके अंदर 1.5 टेबल स्पून जो है हमने अदरक लहसुन ऐड करा है। अब इसको अदरक लहसुन ऐड करने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर हम आपको बताते हैं आगे आगे क्या करना है। बस इसको अब ये अच्छे तरीके से मिक्स कर रहे हैं। मिक्स करने के बाद इसके अंदर ये हरी मिर्ची ऐड करेंगे, वो भी पता नहीं अभी अदरक लहसुन जो है ये बस डाल के ये अदरक लहसुन इन्होंने डाला है और इसको मिक्स करे जा रहे हैं कि ताकि बोटियों का जो कलर है वो चेंज हो जाए। उसके बाद फिर मैं आपको बताती हूँ कि देख सकते हैं निहारी के अंदर इसीलिए हरी मिर्ची पहली मरतबा देखी है मैंने। खाए वरना ना है तो पैसे डबल। कभी कौन सी निहारी बन रही है अल्लाह बेहतर। अब ये कोई सा भी निहारी का पैकेट ले लीजिए आप। निहारी का नहीं सिर्फ शाम का लें, क्योंकि फिर बोलेंगे आप लोग कहेंगे कि हमने सेम एज इट इज़ बनाई बट हमने घर के कुछ मसाले यूज़ किए और कोई और मसाला यूज़ किया तो टेस्ट चेंज हो जाएगा। डाला जा रहा है वाटर, पानी गलाने के लिए गोश्त को, क्योंकि हमको गोश्त को ऐसा गलाना है, मक्खन होता है ना, मक्खन मलाई से भी सॉफ्ट है। इससे ज़्यादा सॉफ्ट क्या होगा। ये हमने पानी लिया होगा तकरीबन, मैं अपने अंदाजे से, क्योंकि मुझे ये मेरा जो बर्तन है सॉरी मेरा जो बर्तन है मुझे उसका आइडिया है, तो हमने पानी लिया तकरीबन 3 से 4 गिलास नहीं, ये इससे कम है, ये है कब तकरीबन 2 गिलास या नहीं मैक्सिमम 3 है ये मुझे पता है 3 है, 3 गिलास है। मैं बनाती हूँ मुझे अरे 3 है, ये 2.5 गिलास 3 गिलास है, 2.5 इतना नहीं होता। बस अब इसको रख दिए और इसको हम कर देंगे बंद और ये पकेगा बस। 2 घंटे बाद हम मिलते हैं आपसे। हम नहीं मिलेंगे नहीं, अभी हम आपको नेक्स्ट बताएंगे। गोश्त गलने के बाद हम आपको आगे बताएंगे, एक ट्रिक देंगे हम। हाँ ट्रिक देंगे कि होता है क्या है, क्या इस तरह खाइएगा तो मैं भी पहली दफ़ा खा रही हूँ, मैं भी आपको खा के बताऊंगी कैसी बनी है। ये मेरे हस्बैंड ने पता नहीं, इन्होंने बोला मैं बताता हूँ निहारी भाई। अब ये बस एक्सक्यूज़ मी, मैंने आपको बोला था 1 घंटे बाद कर लेगा। What is this behavior शब्बो है? मैंने बोला व्हाट इज दिस बिहेवियर शब्बो। हाँ मेरी शब्बो थोड़ी बीमार थी, मैं भी बीमार थी, हम दोनों को बुखार हो गया था नाज़रीन। तो बस अभी हम लोग थोड़े डाउन चल रहे हैं, कभी ये खांस रहे हैं कभी मैं खांस रही हूँ, अब देख रहे हैं। खैर इसलिए मैंने इनको बोला जब खाना बना लें, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा एलर्जी हुई थी, पता चले मैं खाने में खांस दूँ, मज़ीद बीमारियों का गढ़ बन जाए खाना। बट से तो ऑलरेडी हमें पता है कि खाने से हटकर ही हम खांसेंगे। मजाक था, दिल पे नहीं ले लीजिएगा। पता चला आप बोले गंदगी से खाना बनाती है, बातें बनाने में कोई भी कम नहीं होता ना। ये लोग बोलेंगे बना रहे तो खुद खा रहे हैं, नहीं फिर भी लोग कमेंट करके बोलेंगे तो ऐसे खाना बनाती है तो वैसे खाना बनाती है। बातें बनाने के मौके चाहिए होते हैं बस, जिसको चाहिए होता है। मेरा नंबर है, कॉन्टैक्ट करिए। ओह माय गॉड, बताऊंगा बातें कैसे बनती हैं। ओह माय गॉड, मेरी जान है तू।
कोई भी मेरे से पंगा ना लेना, मेरा पति खड़ा हुआ। मेरी अम्मा बोल रही है क्या पति पति करती रहती हो तुम, हिंदू हो गई हो क्या? बारीक काटना था, ये थोड़ी सी तुम मोटी काटे। ये बारीक खुद हो जाएगी, जब हम इसको तड़का लगाएंगे ना बारीक खुद हो जाएगी। वाह नाज़रीन, ये भी देखेंगे हम ये मोटी प्याज बारीक कैसे होती है। बोले जब तड़का लगेगा तो ये बारीक हो जाएगी। ये आपको पता भी नहीं चलेगा किस कहाँ गई। प्लेटर मैं खुद ही बनाऊंगी, उसमें उंगली मत करना। इस तरीके से जो है, इस तरीके से रेशा हल्का सा करके फिर इसके अंदर ऐड करेंगे। ये मुझे पता है वैसे अजीब लगता है, बट इसका जो टेस्ट खाएंगे ना आधी ये याद रखिएगा, पूरी बोटियों को नहीं करा, चंद बोटियाँ लिए, तकरीबन आप 4 से 5 बोटियाँ ले लो, उनको रेशा कर लो, बाकी को सादा छोड़ दो। एक जूस जो है ना वो एक अलग सा आता है। और यहाँ पे मैंने आधा कप जो है बेसन लिया है, इसको मैं भूनूंगी। भूनने के बाद इसको मैं घोल बनाऊंगी इसका। उसके बाद ये इसके अंदर ऐड करेंगे हम अपनी निहारी में। इस तरह दिखेगा ये। देख रहे हैं आप, नलियाँ वलियाँ भी देख रहे हैं और कुछ रेशा हुआ भी देख रहे हैं, तो ये टेस्ट अलग ही आता है इसका। इसका पूरा एक लजीज वाला टेस्ट है। निहारी का भी एक घोल इसका बनाएंगे, मजीद ही गाढ़ा भी होगा। और इसकी थोड़ी सी जो एक क्या बोलेंगे आप, अभी प्रिपरेशन चल रही है। हाँ प्रिपरेशन चल रही है, आपको बताते हैं इंशाल्लाह। चलो मैं इसको अब भून लेती हूँ आटे को। इसके हम कच्चापन ख़त्म करेंगे इसके आटे का, ठीक है। फिर आपसे मिलते जब मैं इसका घोल बना लूँगी। आधा कप मैंने ये लिया है सादा आटा जो है चक्की का, देख सकते हैं। आटा जो है वो मैंने भून लिया है, कच्ची कच्ची सी खुशबू जो है वो उसकी जो आती है वो आनी शुरू हो गई है। मतलब अब ये भूनने के टाइम पर है, इसका कलर चेंज नहीं करना, बस अब इसको घोल बनाना है, ठीक है जी। नाजरीन, यहाँ पे मैंने जो है आटा जो है भून लिया। भूनने के बाद अब मैं इसका जो है घोल बनाऊंगी। अच्छा, इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे, पानी आहिस्ते आहिस्ते ऐड करेंगे। उसके बाद ही पानी ऐड करने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे, इतना मिक्स करेंगे कि बिल्कुल ये लिक्विडी सा इसका जो फॉर्म है ना वो क्रिएट हो जाए और इसके अंदर लम्स क्रिएट ना हो, क्योंकि ये ज़्यादा आसानी इससे ये हो जाती है इस तरीके से भून के करने से। देखें आप, इसके अंदर कोई भी लम्स नहीं है। अब इसको मज़ीद अच्छे तरीके से करेंगे ताकि मज़ीद छोटे छोटे मिनी पार्टिकल्स जो हैं वो भी डिज़ोल्व हो जाएं अच्छे तरीके से। अब ये जो घोल है अब हम ये निहारी में डालेंगे ताकि मज़ीद उसका टेस्ट जो है दुबाला हो जाए। अब निहारी को हम क्या करेंगे, अब इसको आधे घंटे के लिए पकने छोड़ेंगे। आधे घंटे जब पक जाएगा उसके बाद इसके अंदर प्याज का बघाड़ लगाएंगे। प्याज का बघाड़ लगाने के बाद फिर हम इसको डिश आउट करेंगे। अच्छा, प्याज के साथ हम अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्ची भी ऐड कर लीजिएगा, टेस्ट जो है ना दुबाला हो जाता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं माशाल्लाह से खावा ने डिश आउट कर दिया। और यहाँ पे अब इसका कलर टेक्सचर माशाल्लाह बड़ा मज़ा आ रहा था खाने में। लिटरली ये आप थोड़ा सा चेंजेस अपने निहारी में करके देखिएगा तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। मैंने टेस्ट करा है इसलिए मैं तारीफ़ करके बता रही हूँ। अगर नहीं अच्छा होता तो वो भी मैं आपको बता देती। खैर, यहाँ पे अब जो है अब यहाँ पे पूरा हरा मसाला वगैरह यहाँ पे डलेगा। यहाँ पे थोड़े से जिसके जो मवाद होता है निहारी का, अदरक, हरा धनिया, हरी मिर्ची, पुदीना, नींबू, ये सब चीज़ें हम इसके अंदर ऐड करेंगे और बड़े मज़े से इसको खाएंगे। डू लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा और इंशाल्लाह ताला अगले व्लॉग में हमारी मुलाकात होती है। सो तब तक के लिए मेरी दूसरी रेसिपीज़ को भी देखें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स पे भी। अल्लाह हाफ़िज़।